तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपका अपना चैनल टू टॉय में। देख लो दोस्तों, आज हम फिर से आ चुके हैं वही मच्छर वाले जंगल में। दोस्तों देखो ये जंगल कितना घना है, दूर से देख लो, हर तरफ आप लोगों की जंगल ही जंगल दिखेगा। बहुत बड़ा बड़ा पेड़ है दोस्तों। इस जंगल के अंदर हमें बहुत सारे खिलौने मिलते। आज भी आ चुके हैं खिलौनों की तलाश में, देखते हैं आज हमें कितने सारे खिलौने मिलते। देखो दोस्तों, हम जंगल के अंदर एंटर कर चुके हैं। अरे भाई, एंटर करते ही यहाँ पे हमेशा अरे यार देखो, आज तो आते ही 1 2 3 खिलौना दिख रहा है मुझे। अरे भाई साहब, यहाँ पे देखो, यहाँ पे कलेक्टिंग बकेट दिख रहा है। अरे वो देखो, वहाँ पे भी खिलौना दिख रहा है। क्या बात है भाई, आज तो एक साथ कितने सारे खिलौने मिल चुके हैं। तो चलो एक एक करके खिलौनों को निकालते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं क्या क्या खिलौने मिले हैं हमें। तो चलो एक साथ दोनों खिलौनों को निकालने की कोशिश करते हैं। तो चलो निकल गए। अरे भाई, दोनों का ही सामने का व्हील गायब है। देख लो दोस्तों, ये तो एक एक्सक्यूवेटर है। एक्सक्यूवेटर का प्रॉब्लम सिर्फ मुझे यही दिख रहा है कि इसका सामने का व्हील गायब है। तो चलो इसे यहीं पे छोड़ेंगे। और ये वाला देख लो कौन सा खिलौना है दोस्तों। ये तो देखने पर ही आर्मी कलर का लग रहा है दोस्तों। ये आर्मी का जीप ही है दोस्तों। ये देखो लिखा हुआ है आर्मी फोर्स। तो आर्मी का जीप का भी सामने का व्हील गायब है। इसमें एक ड्राइवर भी बैठा हुआ है दोस्तों। इतना मच्छर काट रहा है कि क्या बताऊं दोस्तों। बहुत मच्छर है इस जंगल में, बहुत मच्छर है। मच्छर की वजह से इस जंगल में आने में बहुत प्रॉब्लम होता है। फिर भी आता हूँ आप लोगों के लिए, आप लोगों की सपोर्ट की वजह से दोस्तों। ऐसे ही सपोर्ट बना के रखना दोस्तों। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना जो दोस्त हमारे चैनल पे नए विजिट किए हुए हो। तो दोस्तों, तो चलो देख लो ये कौन सा खिलौना है, इसे भी बाहर निकाल लेते हैं। आ जाओ भाई, ये तो देखने पर ही मालूम चल गया। ये तो सीएनजी ऑटो रिक्शा है। हाँ दोस्तों, ये सीएनजी ऑटो रिक्शा है। ये देखो लिखा हुआ है सीएनजी ऑटो। इसका एक भी व्हील नहीं है दोस्तों। व्हील के बिना मिला है हमें एक सीएनजी ऑटो रिक्शा। तो ऑटो रिक्शा का बाकी कंडीशन तो बहुत बढ़िया ही है। इसका कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत बढ़िया है दोस्तों। एक बार आप लोगों को मच्छर दिखा देता हूँ। शायद कैमरा में आ रहा है, क्या पता नहीं आ रहा होगा। ये देखो, ये बहुत बढ़िया कंडीशन में हमें मिला है। तो चलो उसे साइड में रखते हैं और देखते हैं। यहाँ पे हमें कलेक्टिंग बकेट दिखा था, तो कलेक्टिंग बकेट को निकालते हैं। अरे भाई, कलेक्टिंग बकेट के पीछे भी कुछ है। कलेक्टिंग बकेट तो आज बहुत भारी है। अरे आ जाओ भाई, बहुत भारी है कलेक्टिंग बकेट। ऊपर से ही दिख रहा है, इसके अंदर बहुत कुछ है दोस्तों। क्या क्या है पता नहीं, तो चलो बाद में दिखाएंगे। पहले उसे लेके आते। देखो जंगल की कितने अंदर जाना पड़ता है हमें दोस्तों। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक कर दो यार, कर भी दो। देखो दोस्तों, ये तो जेसीबी है, यहाँ से टूटा हुआ है और एक भी व्हील तो मुझे नहीं दिख रहा है दोस्तों। जेसीबी मिला है, वो भी व्हील के बिना जेसीबी मिला है। बढ़िया कंडीशन में ही जेसीबी है, जस्ट यहाँ पे टूटा हुआ है। कैसे टूटा पता नहीं, जस्ट टूटा हुआ है। तो चलो इसे भी साइड में रखते हैं और बकेट खोल के आप लोगों को दिखाते हैं। बकेट के अंदर मुझे ऊपर से दिख रहा है, बहुत कुछ दिख रहा है। देखो दोस्तों, बकेट खोलते ही देखो कितने सारे खिलौने हैं इसके अंदर। भाई आज तो मज़ा आ जाएगा। देखो कितने सारे खिलौने हैं। ये क्या है, ये तो एक प्लेन लग रहा है मुझे। हाँ दोस्तों, ये तो एक प्लेन ही है। अरे वाह, इसका तो विंग्स तो खुलता भी है। देखो खुलता है, बंद भी होता है। तो चलो हमने खोल दिया, बंद था। ये देखो, ये कौन सा खिलौना है। ये तो साइकिल है। ये कौन सा खिलौना है, ये तो डॉगी है। अरे वाह, कितना क्यूट है डॉगी। और ये कौन सा अरे झुनझुना वाला मुर्गा है। क्या बात है दोस्तों, झुनझुना वाला मुर्गा मिल चुका है। और ये कौन सा खिलौना, अरे ये तो हमारा रिक्शा है, हैंड रिक्शा है दोस्तों। ये हैंड रिक्शा है, इसका हैंडल ही गायब है। ओ नो, हैंडल यहाँ पे है। ये देखो हैंडल है। और कुछ है, और कुछ, हाँ दोस्तों ये देखो, और एक झुनझुना वाला बतख है दोस्तों। पिंक कलर का बतख है, इसमें झुनझुना है। तो चलो इसे भी साइड में रख देते हैं। और अरे भाई, ढूंढना क्या, वो देखो वहाँ पे तो कुछ था, हमें तो पहले ही दिखा, नज़र में आया था। तो चलो जंगल की बहुत अंदर जाना पड़ेगा। देखो दोस्तों कितना दूर है वो, देखने से ही लग रहा है वो बहुत बड़ा टॉय है। देखो कितना अंदर है जंगल का। तो हमें फटाफट जाके उसे बाहर निकालना है। तो आप लोग भी फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। कर दो, फिर मैं अंदर जाऊंगा। कर दिया? ओके दोस्तों, थैंक यू सब्सक्राइब करने के लिए। तो चलो मैं अंदर जाता हूँ। अंदर तो चले आए, तो चलो इसे निकाल भी लेते हैं। आ जाओ भाई, ये देखो हमने इसे बाहर भी निकाल लिया। ये देखो, ये कौन सा खिलौना है भाई, देख लो। ये तो मुझे ऑयल टैंकर दिख रहा है। ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ऑयल टैंकर।
ये तो बढ़िया कंडीशन में है। अरे इसमें तो कोई टूटा फूटा कुछ नहीं है दोस्तों, बढ़िया कंडीशन में हमें एक ऑयल टैंकर मिल चुका है। आज तो एक भी खिलौना हमें बढ़िया कंडीशन में नहीं मिला था छोटा छोटा खिलौना था, वो मुर्गा था, बतख था, साइकिल था और एरोप्लेन था, वो हमें अच्छा कंडीशन में मिला था। और ये देखो सबसे बड़ा खिलौना, वो भी बढ़िया कंडीशन में। तो चलो इसे भी साइड में रख देते हैं और ढूंढते हैं और आसपास कुछ है क्या। यहाँ पे तो मुझे कुछ नहीं दिख रहा है, तो चलो इससे, अरे भाई साहब देखो इस साइड में तो कुछ दिख रहा है मुझे। ये कौन सा खिलौना है, निकालना पड़ेगा। अरे कितना प्यारा खिलौना है, इसका मुखड़ा देखो दोस्तों, स्माइल देखो कितना बढ़िया है दोस्तों, बढ़िया कंडीशन में भी मिला है। ओ नो, बढ़िया कंडीशन में नहीं है, इसका सामने का व्हील गायब है। सामने का व्हील के बिना तो बहुत सारे खिलौने मिल चुके हैं हमें। ये देखने पर ही मालूम चल रहा है कि ट्रेन इंजन है दोस्तों, हमें एक ट्रेन इंजन मिला है, बढ़िया कंडीशन में है, इसका बिल्ड क्वालिटी बढ़िया है, जस्ट इसका सामने का व्हील खुला हुआ है। तो चलो इसे साइड में रखेंगे और ढूंढेंगे क्या मिलता है, देखते हैं दोस्तों। अरे भाई देखो मिल गया दोस्तों, फाइनली मिल गया। ये देखो बहुत ढूंढने के बाद और एक खिलौना मिल चुका है। पर यहाँ पे मच्छर देखो दोस्तों, मच्छर देखो, शायद आ रहा है। देखो दोस्तों बहुत मच्छर है, देखो इसका सामने का व्हील गायब है। ये ट्रॉली वाला ट्रैक्टर है दोस्तों, इसका ट्रॉली देखो, बहुत स्पेस है इसमें, ग्रीन एंड पिंक कलर कॉम्बिनेशन में बहुत बढ़िया लग रहा है दोस्तों। अरे मच्छर की वजह से मैं पागल हो रहा हूँ दोस्तों, मुझे यहाँ से जल्दी जाना है। जितना खिलौना मिला है उतना ही सही, यहाँ पे और देर खड़ा रहूँगा तो मैं पागल हो जाऊँगा दोस्तों। चलो फटाफट जो खिलौना मिला है फटाफट लोड कर लेते हैं। ऑयल टैंकर को लोड कर लिया, टूटा फूटा जेसीबी को भी लोड कर लेते हैं। यह है हमारा एक्सक्यूवेटर को भी लोड कर लेते हैं। ये है हमारा सीएनजी ऑटो रिक्शा को भी लोड कर लिया। ये है हमारा ट्रॉली वाला ट्रैक्टर, ये है हमारा ट्रेन इंजन और ये है हमारा आर्मी वाला जीप। तो देख लो दोस्तों, बाकेट एकदम फुल हो गया। बाकेट की साइज की क्या बताऊं दोस्तों, मेरे दिमाग में कुछ नहीं आ रहा है दोस्तों। इतना गर्मी है, उसके ऊपर मच्छर काट रहा है, मैं पागल हो रहा हूँ दोस्तों। देखो बाकेट बिल्कुल फुल कर दिया, जो खिलौना मिला था बाकेट में लोड हो गया, उसके वजह से बाकेट बिल्कुल फुल हो गया। देखो शायद बाकेट बंद भी नहीं होगा। देखो दोस्तों बाकेट बंद नहीं हो रहा है दोस्तों, इतना सारा खिलौना मिला है हमें। तो चलो ऐसे ही उठाकर हमें ले जाना पड़ेगा। तो चलो हम उठाकर ले जाते हैं घर, और तब तक आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहो। घर जाके आप लोगों को अटैचमेंट भी सीखना है दोस्तों। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो हर रोज़ हम लाते रहते हैं, प्लीज़ हमारे साथ जुड़ जाओ परमानेंटली चैनल को सब्सक्राइब करके। तो चलो दोस्तों घर पहुंच के मिलते हैं आप लोगों से, तब तक के लिए बाय। तो देखो दोस्तों हम घर भी पहुंच गए। आज देखो कितने सारे खिलौने मिले हैं हमें, बाकेट एकदम फुल हो गया था जिसकी वजह से बाकेट बंद भी नहीं कर पाए, ऐसे ही लेके चले आए दोस्तों। देखो आज बहुत ही बढ़िया खिलौना मिला है। किसी का सामने का व्हील खुला हुआ है, किसी का कुछ पार्ट मिसिंग था। तो चलो देखते क्या क्या मिसिंग था, क्या खुला हुआ है, सब चेक करेंगे और हम अटैच करके आप लोगों को दिखाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलो पहले निकाल लेते हैं ट्रॉली वाला ट्रैक्टर को, यहाँ पे रखते हैं। ये आर्मी वाला जीप को भी निकालते हैं। ये है हमारा ट्रेन इंजन, ये है हमारा सीएनजी ऑटो रिक्शा, ये है हमारा एक्सक्यूवेटर। चलो एक्सक्यूवेटर को निकाल लिया। ये है हमारा सबसे टूटा फूटा वाला खिलौना जो कि है जेसीबी, और ये है हमारा सबसे बढ़िया वाला खिलौना, ये है हमारा ऑयल टैंकर। ऑयल टैंकर को साइड में रखते हैं। तो दोस्तों देख लो बाकेट के अंदर और भी खिलौना है, छोटू सा खिलौना है पर बढ़िया है। ये साइकिल है जो कि बढ़िया कंडीशन में है। ये झुनझुना वाला मुर्गा है, वो भी बढ़िया कंडीशन में है। अरे भाई देखो एक व्हील गिर के चला गया वहाँ पे, आ जाओ, निकाल भी लिया। तो चलो देखो ये है हमारा डॉगी, छोटू सा प्यारा सा डॉगी, इसे भी साइड में रख देंगे। ये है हमारा रिक्शा जो कि हैंडल खुला हुआ था, हैंडल बाकेट में मुझे मिल भी गया था, तो चलो बाहर रख दिया। और ये देखो ये कौन सा खिलौना है, इसका पंख ऐसे था दोस्तों, पहले ऐसे मिला था हमें, हमने खोल दिया था, तो अभी ऐसे कर दिया, फिर आप लोगों को खोलकर दिखाएंगे। ये हमारा फाइटर प्लेन था। और ये देखो दोस्तों ये है हमारा आखिरी वाला खिलौना जो कि बाकेट के अंदर था, झुनझुना वाला बतख, देखो झुनझुन कर रहा है। तो चलो इसे भी साइड में रख देते हैं। देख लो दोस्तों आज तो बहुत सारे खिलौने मिल चुके हैं, इसे हमें अटैच करना है, जिसमें जो भी प्रॉब्लम हो
उसे हमें ठीक करना है। तो चलो बकेट देखो व्हील से भरा हुआ है, तो आज हमें बहुत मेहनत करना पड़ेगा दोस्तों। तो चलो पहले अटैच करते हैं सबसे खतरनाक वाला खिलौना, जो कि बहुत साइड से टूटा हुआ था। ये देखो यहाँ पे टूटा हुआ है, मुझे यहाँ से कुछ टूटा हुआ दिख रहा था। ये तो प्रॉब्लम है इसमें। तो चलो हमें जस्ट इसका व्हील अटैचमेंट कर देना है। तो व्हील ढूंढना पड़ेगा। व्हील कैसे ढूंढे, मुझे तो ये देखो, ये है शायद, ये भी है जेसीबी का व्हील, और ये, हाँ दोस्तों ये भी है, और ये देखो एक बारी में मिल गया मुझे जेसीबी का 4 व्हील। तो जेसीबी का 4 व्हील देखो कैसे पता चल गया। ये देखो इसका कलर देखो दोस्तों, एकदम सेम टू सेम कलर है। ये देखो बॉडी का कलर ब्लैक है, इसका व्हील का कलर भी ब्लैक है। ये देखो व्हील का जो बॉडी है उसका कलर है येलो, ये देखो इसका भी कलर है येलो। तो चलो इस एलॉय, थोड़ी दोस्तों इससे बॉडी बोला था, ये एलॉय है दोस्तों, ये एलॉय का कलर भी येलो है। दोस्तों मेरा हाथ में इतना खुजली हो रहा है दोस्तों, क्या बताओ आप लोगों को। वहाँ पे जाके खुजली वाला पत्ता लग गया था मेरा हाथ में शायद। तो चलो फटाफट अटैच कर देते हैं। ये देखो ये पीछे का व्हील है, ये बड़ा वाला व्हील पीछे का है और छोटा वाला व्हील आगे का है दोस्तों। हमेशा पीछे का व्हील ही बड़ा होता है, सामने का व्हील छोटा होता है। तो चलो दोस्तों इस रॉड में हमें जस्ट इस व्हील को डाल देना है। ये देखो डालने से ही अटैच हो गया। तो चलो और देख लो दोस्तों, ये है हमारा दूसरा बड़ा वाला व्हील। तो चलो इसे भी हम यहाँ पे डाल दिया। तो चलो अब हमें आगे का व्हील लगाना है। ये देखो आगे का व्हील में एक रॉड ऑलरेडी डाला हुआ है, तो रॉड को हमें इस छेद में डालना है। ये देखो छेद में डाल दिया, ये देखो छेद में डाल दिया। अब हमें थोड़ा घुमाना है। ये देखो ये तो खुल गया दोस्तों, ये देखो इसका पीछे का बड़ा वाला व्हील खुल गया। तो चलो व्हील को हमें जस्ट अटैचमेंट कर देना है। ये देखो हमने थोड़ा हल्के प्रेस किया था, इस वजह से खुल गया था। अब थोड़ा ज़ोर लगा दिया, शायद अटैच हो गया दोस्तों। ये देखो आगे का भी व्हील हमने अटैच कर दिया। ये जेसीबी बिल्कुल रेडी है चलने फिरने के लिए। इसका तो कुछ नहीं कर पाएंगे दोस्तों, ये ग्लू के बिना नहीं चिपकेगा। तो चलो जेसीबी को हम साइड में रख देते हैं। ये तो अब ठीक ठाक लग रहा है दोस्तों व्हील के साथ। तो चलो अब आते हैं दूसरे अटैचमेंट में। दूसरे अटैचमेंट हमें कौन सा खिलौनों का करना है दोस्तों, ये है हमारा सीएनजी ऑटो रिक्शा, जिसका एक भी व्हील लगा नहीं था। तो चलो हमें इसका व्हील बकेट के अंदर से ढूंढना है और इसे अटैचमेंट करके नया बना देना है। ठीक है दोस्तों, चलो ढूंढते हैं। तो देख लो दोस्तों, मुझे दूर से ही दिख रहा है, ये शायद ऑटो रिक्शा का सामने का व्हील है। देखो दोनों साइड में रॉड दिख रहा है एक। ये देखो इसका सामने का व्हील का सिस्टम देखो दोस्तों, ये देखो यहाँ से एक छेद है, यहाँ से एक छेद है। तो ये कैसे लगेगा देख लो दोस्तों, इसे हल्के हाथों से खींचना है। ये देखो हल्के हाथों से खींचना है और डाल देना है। ये दूसरी भी ऑटोमेटिक अटैच हो जाएगा। देखो दोस्तों अटैच भी हो गया, और ये देखो कैसे घूम रहा है। देखा दोस्तों, ये बहुत बढ़िया हो गया दोस्तों सामने का व्हील। सामने का व्हील लगाना थोड़ा मुश्किल था, हमने आसानी से आप लोगों को दिखाकर सिखा दिया होगा। तो आप लोगों ने सीख गए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक कर दो यार। तो चलो इसका पीछे का व्हील भी मुझे दिख रहा है, ये वाला और शायद ये वाला दोस्तों, यही है ऑटो रिक्शा का व्हील। मैं एकदम कन्फर्म हूँ ये ऑटो रिक्शा का ही व्हील है दोस्तों। ये देखो इसमें छेद है, चलो डालकर देख लेते हैं इसमें अटैच होता है कि नहीं। ये देखो दोस्तों ये अटैच हो रहा है, ये स्काई व्हील है, मैंने बोला था दोस्तों। ये देखो ये स्काई व्हील है। तो चलो दूसरा व्हील भी हम अटैच कर देते हैं फटाफट। ये देखो दोस्तों हमने फटाफट अटैच कर दिया, ये कंप्लीट हो गया दोस्तों। तो चलो ऑटो रिक्शा कंप्लीट हो, अरे दोस्तों ये खुल गया। शायद इस व्हील में कोई प्रॉब्लम है या मेरा लगाने में कोई प्रॉब्लम था। तो चलो डाल दिया, ये देखो ये कंप्लीट हो गया। अब नहीं खुलेगा शायद। ओ नो, खुल गया दोस्तों। इसमें प्रॉब्लम ही है दोस्तों, ये बाद में थोड़ा ग्लू से अटैच कर देना होगा। तो चलो ये ऑटो रिक्शा लगभग कंप्लीट हो गया। इसका एक व्हील लूज़ हो गया तो क्या बात है, तो प्रॉब्लम हम बाद में ठीक करेंगे इसको ग्लू देकर। तो चलो इसका बाकी कंडीशन तो बढ़िया है। तो चलो बढ़िया है तो इसे भी साइड में रख देंगे। तो चलो साइड में रख दिया, ये देखो साइड में रख दिया, बहुत बढ़िया लग रहा है। तो चलो नेक्स्ट हम देखते हैं नेक्स्ट कौन सा खिलौना हमें अटैच करना है। नेक्स्ट हमें अटैच करना है
ये आर्मी वाला जीप को। ठीक है दोस्तों, आर्मी वाला जीप का क्या प्रॉब्लम था दोस्तों, देख लो। आर्मी वाला जीप का प्रॉब्लम था, इसका सामने का व्हील खुला हुआ था। सामने का व्हील हमें बकेट के अंदर से ढूंढना है दोस्तों। ये देखो इसका पीछे का व्हील कैसे दिख रहा है, ये देखो पीछे का व्हील तो बढ़िया ही लग रहा है। तो ऐसा ही व्हील हमें ढूंढना है बकेट के अंदर से। ये देखो मुझे एक दो मिल ही गया। अरे ये कौन सा चीज़ है भाई, ये तो किसी व्हील नहीं लग रहा है, किसी तरह का तो चीज़ होगा ही। तो चलो देख लो दोस्तों, ये देखो हमें बकेट के अंदर इसका व्हील भी मिल गया। ये देखो इस रॉड को इस छेद में जस्ट डालना है। ये देखो छेद में डालना है, डाल दिया। ये देखो डाल दिया और देखो यहाँ से रॉड निकल गया। रॉड में अब जस्ट ये दूसरा व्हील को भी हमें डाल देना है। तो देखो दोस्तों ये भी डाल दिया, बिल्कुल कंप्लीट हो गया। बिल्कुल कंप्लीट हो गया तो देखो एक बार दिखा देते हैं आप लोगों को। ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है विजय फोर्स, ये आर्मी का ही जीप है दोस्तों। ये देखो इसमें एक ड्राइवर भी दिया हुआ है। तो चलो ये भी बढ़िया कंडीशन में ही हो गया दोस्तों, इसे भी साइड में रख दिया। 3 खिलौना अभी तक कंप्लीट कर दिया हमने। तो अभी हमें अटैच करना है, ये देखो दोस्तों ये है हमारा ट्रेन इंजन। ट्रेन इंजन का प्रॉब्लम क्या था दोस्तों, सामने का व्हील गायब था। तो बकेट के अंदर ढूंढते हैं इसका व्हील। ये देखो इसका व्हील ऐसा दिखेगा। मुझे तो वहाँ पे 2 व्हील दिख रहा है, उसके साथ मुझे ये वाला चीज़ दिख रहा है। ये कौन सा चीज़ है पता नहीं, पर इसका कलर एकदम सेम टू सेम है दोस्तों। मुझे ये क्या यहाँ पे लगता है, नहीं दोस्तों ये तो यहाँ पे नहीं लगेगा, यहाँ पे भी नहीं लगेगा, शायद दोस्तों यहाँ पे अटैच होगा दोस्तों। ये देखो देख लो ये इसी का ही है। ये देखो इसे थोड़ा प्रेस कर देने पे ये लग जाएगा। देखो दोस्तों लग भी गया। तो चलो ये कंप्लीट हो गया। और देखो इसका आखिर का जो मेन प्रॉब्लम था उसे हमें सॉल्व करना है दोस्तों। ये देखो व्हील में एक रॉड डाला हुआ है, रॉड को जस्ट इस छेद में से डाल दो। डाल दिया, छेद में से डालने के बाद दूसरी साइड से निकालना है। ये देखो निकाल भी लिया। ये देखो रॉड निकल गया। ये देखो इसका जो नेक्स्ट व्हील है हमें जस्ट इस रॉड में डाल देना है, जिससे कि ये कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। ये देखो दोस्तों ये ट्रेन इंजन कंप्लीट हो गया। इसे भी बिल्कुल नया बना दिया दोस्तों। इसके स्माइल पे मेरा दिल आ गया था दोस्तों, शायद आप लोगों का भी आया था। ये देखो इसका कलर कॉम्बिनेशन का बात मैं अभी करने वाला था। इसका कलर पिंक एंड स्काई ब्लू कलर में कितना जच रहा है, मुझे बोलने की भी ज़रूरत नहीं है, शायद आप लोगों को भी ऐसा ही लग रहा होगा। तो देखो दोस्तों ये बिल्कुल कंप्लीट हो गया। तो इसे भी हम साइड में रख देंगे, इसके उस पार रख देंगे। देखो दोस्तों 4 खिलौना अभी तक हमने कंप्लीट कर दिया। तो चलो अब आते हैं नेक्स्ट अटैचमेंट में। नेक्स्ट अटैचमेंट हमारा कौन सा था दोस्तों, ये एक्सक्यूवेटर। एक्सक्यूवेटर हमें पहले ही दिख गया था, जंगल के अंदर जाते ही ये एक्सक्यूवेटर दिखा था और उसके साथ दिखा था ये आर्मी वाला जीप। तो चलो दोस्तों इसका व्हील हमें ढूंढना है। देखो ऐसा व्हील दिखेगा बकेट के अंदर। ये देखो मिल गया बकेट के अंदर, इन दोनों व्हील ही इसका व्हील है दोस्तों। ये देखो इस छेद में जस्ट व्हील को डालो, डाल दिया। ये देखो दूसरी साइड से भी निकल गया। अब देखो इस व्हील को जस्ट इस रॉड में हल्के हाथों से प्रेस कर दो। ये देखो प्रेस करते ही अटैच हो गया दोस्तों। ये बिल्कुल कंप्लीट हो गया ये एक्सक्यूवेटर अब रेडी है काम करने के लिए। तो चलो एक काम करते हैं, बकेट के अंदर जो चीज़ है एक्सक्यूवेटर की मदद से हम निकाल लेते हैं। तो चलो आ जाओ भाई। ये देखो कैसे आ रहा है, देख लो दोस्तों। सारे चीज़ हमने एक्सक्यूवेटर की मदद से बाहर निकाल लिया। अब देखो बकेट को बिल्कुल खाली कर दिया। ये बहुत काम का चीज़ है दोस्तों, बहुत काम करता है, जेसीबी की तरह ये बहुत काम करता है दोस्तों। एक्सक्यूवेटर में प्रॉब्लम सिर्फ यही था, जिस सामने का व्हील खुला हुआ था हमने अटैच करके ये बिल्कुल नया बना दिया। तो नया हो गया, तो इसे भी हम साइड में रख देते हैं। ये देखो ये ट्रेन के सामने रख दिया, ट्रेन के पास रख दिया दोस्तों। अभी तक हमारा 5 खिलौना कंप्लीट हो गया। अब हमें आखिरी 2 खिलौना अटैच करना है दोस्तों। ये देखो 2 खिलौनों का पार्ट है। तो हमारा आखिरी 2 खिलौना अटैचमेंट करने वाले हैं। ये देखो ये है हैंड रिक्शा दोस्तों। ये देखो पीछे रिक्शा भी लिखा हुआ है। ये देखो रिक्शा लिखा हुआ है। इसका प्रॉब्लम था इसका हैंडल खुला हुआ। तो हैंडल जोड़ना तो बहुत ही आसान है दोस्तों। इस छेद में जस्ट इस हैंडल को एक बार डाल दो। ये देखो डालने से ही अटैच हो गया दोस्तों। देखो ये बिल्कुल कंप्लीट हो गया रिक्शा। तो रिक्शा को भी हम साइड में रख देते हैं, साइड में रखेंगे। ये देखो इसके सामने रख देते हैं, रख दिया रिक्शा को। टोटल हमारा खिलौना अब कंप्लीट हो गया, 6 खिलौना हमारा कंप्लीट हो गया। तो आखिरी खिलौना है हमारा ये
ट्रॉली वाला ट्रैक्टर का प्रॉब्लम था दोस्तों, इसका सामने का व्हील खुला हुआ था, तो व्हील हमें जस्ट अटैचमेंट कर देना है। ये देखो व्हील लिया, इस छेद में से डाला और इसे घुमाकर ये देखो इस व्हील को जस्ट इसमें डाल देना है, इस रॉड में डाल दिया दोस्तों। ये बिल्कुल कंप्लीट हो गया। ट्रॉली वाला ट्रैक्टर भी हमारा बिल्कुल रेडी है दोस्तों काम करने के लिए। तो चलो ट्रॉली वाला ट्रैक्टर को भी साइड में रख देते हैं। हमारा टोटल 7 अटैचमेंट कंप्लीट हो गया। देख लो दोस्तों, ट्रॉली वाला ट्रैक्टर, जीप और ये ऑटो रिक्शा, जेसीबी, ट्रेन इंजन, एक्सक्यूवेटर और हैंड रिक्शा, टोटल हमारा 7 खिलौना कंप्लीट हो गया। तो बाकी जो खिलौना है ना दोस्तों, ये हमें बहुत बढ़िया कंडीशन में मिला था। सबसे बढ़िया कंडीशन में यही था ऑयल टैंकर में भी कोई खराबी नहीं था दोस्तों। बाकी छोटू सा खिलौना मिला था, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं था। ये देखो, ये ऑयल टैंकर मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया था दोस्तों। तो चलो ऑयल टैंकर को साइड में रख देते हैं और बाकी सारे खिलौने एक बार करके आप लोगों को दिखा देते हैं। ये देखो दोस्तों, ये था एक डॉगी, छोटू सा डॉगी है। तो चलो डॉगी को हम इसके ऊपर बैठा देते हैं। देखो बहुत जच रहा है इसके ऊपर। तो चलो 2 झुनझुना वाला खिलौना मिला था हमें एक साथ। ये देखो, एक मुर्गा है और एक बतख है, ये दोनों में ही झुनझुना लगा हुआ है। ये देखो कैसे आवाज़ कर रहा है दोस्तों, देख लिया। तो चलो इसे भी हम साइड में रख देते हैं। एक को इसके ऊपर रख देते हैं और एक को हम पिंक कलर है इसलिए इस ट्रैक्टर के ऊपर रखते हैं। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा लग रहा है सब एक साथ। और ये देख लो दोस्तों, ये है हमारा साइकिल जो कि बढ़िया कंडीशन में ही था। तो साइकिल को भी हमने साइड में रख देते हैं, साइड में रख दिया। देखो दोस्तों, इसका कलर कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया है, येलो एंड ग्रीन कलर में बहुत जच रहा है। तो चलो साइड में रख दिया। ये देखो गिर रहा है, तो चलो सीधा भी कर दिया। और हमारा आखिरी वाला खिलौना है जो कि है हमारा फाइटर प्लेन। दोस्तों फाइटर प्लेन बहुत बढ़िया कंडीशन में था। ये देखो फाइटर प्लेन का एक प्रॉब्लम नहीं था दोस्तों। मुझे लग रहा था पहले ये प्रॉब्लम है कि इसका पंख टूटा हुआ था, ये टूटा नहीं था दोस्तों। ये बंद भी होता है, खुलता भी है दोस्तों। ये बहुत बढ़िया एक फाइटर प्लेन है। तो चलो ये भी बढ़िया कंडीशन में ही है। तो चलो इसे भी हम इसके ऊपर रख देते हैं, क्योंकि आर्मी भी फाइट करता है, ये फाइटर प्लेन भी फाइट करता है। तो देखो दोस्तों, आज हमें टोटल कितना खिलौना मिला है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, टोटल 13 खिलौना मिला है हमें। देखो बाकेट बिल्कुल खाली है। देख लो दोस्तों, एक साथ हमें बहुत सारे खिलौने मिले थे, सबको जोड़ के एकदम नया बना दिया। तो दोस्तों ऐसे ही मज़ेदार वीडियो आप लोगों के लिए हर रोज़ हम लाते रहेंगे दोस्तों। प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाओ, बहुत मज़ा आएगा। मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों, बाय बाय।